हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल एंड सलाम। मैं आपका होस्ट आज आपके लिए वीडियो लाया हूँ जिसमें हम सर्विसिंग ऑफ प्लैटिना की बात करेंगे। इसमें हमारे एक्सपर्ट है जो मैकेनिक है मेरे, तो वो आपको काम करके दिखाएंगे। तो आइए चलते। हाँ दोस्तों, जैसे आप देख रहे हैं हमने ऑलरेडी इंजन का कवर निकाल दिया है। उसको निकालने के लिए आपको सिर्फ नट्स निकालने पड़ेंगे और इंजन का कवर निकल जाएगा। और हमने पहले इंजन कवर निकालने से पहले हमने इसका इंजन ऑयल निकाल लिया, जिसका नट नीचे रहता है बाइक के। तो आप इंजन खोलने से पहले आप इंजन ऑयल पूरा निकाल लें। उसके बाद ये काम करें। जैसे आप देख पा रहे हैं ये निकल रहा है। थोड़ी मेहनत करनी पड़ रही है। आप इसे पूरा ना निकालें, बस थोड़ा सा निकाल के रख दें। अभी हम चंडीगढ़ मोटर मार्केट में हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन सा सेक्टर है तो आप कमेंट में हमें पूछ सकते हैं। हम आपका जवाब ज़रूर देंगे। फ़िलहाल पीछे से गाड़ी आ रही है और हम काम कर रहे हैं, कहीं हमें ठोक ना दे। इसके बाद आप यहाँ नीचे जो आप देख रहे हैं ब्रेक के साथ में एक छोटा सा सॉकेट देख रहे हैं, वहाँ से एक क्लिप निकाल लेना और उसे ठीक से ऐसे साफ़ कर लेना है। पीछे से गाड़ी आ रही है, उसका क्या सीन है? वो ठोक ही दिया था अपने को। भाई क्या सीन है तेरा? अच्छा हाँ, ये काफ़ी रोड काफ़ी नैरो है, तो गाड़ी रिवर्स करने या टर्न करने में थोड़ी मुश्किल आती है। देखते हैं इनकी ड्राइविंग स्किल कैसी है, आज किसी को ठोकेंगे कि नहीं। क्या बोलते हैं दोस्त लोग, ठोकेगा? ओ, ऑलमोस्ट ठोक ही दिया था। अब रिवर्स लेगा। क्या बोलता है दोस्त लोग, ये दोबारा इनकी गाड़ी ठुकेगी कि नहीं, कमेंट में बताइए। क्या लगता है? अ, ठोकी तो नहीं, निकाली उन्होंने। काफ़ी एक्सपर्ट ड्राइवर थे। तो फ़िलहाल हम अपने काम पे वापस आते हैं। हमने इसका स्प्रिंग और वो सॉकेट में से एक क्लिप निकाल ली थी। अब हम जो हमने निकाला उनकी सफाई करेंगे अब हमारे पेट्रोल से। और दोस्तों, पेट्रोल निकालने के लिए आपको एक पाइप चाहिए होगी। आप एक पाइप का एंड टैंक में डालें और दूसरा आप चूस सकते हैं, सक कर सकते हैं उस पाइप को, ताकि उसमें से पेट्रोल बाहर आए। अब जो आपने पेट्रोल निकाला उससे आप इंजन को अच्छे से साफ़ करें। आप या तो पेंट ब्रश यूज़ कर सकते हैं या टूथ ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं साफ़ करने के लिए। अगर आप टूथ ब्रश यूज़ करेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा, और बट देखा जाए तो एक पेंट ब्रश से अच्छे से साफ़ हो सकता है। बट यहाँ काम थोड़ा तेज़ी का है, तो ब्रश यूज़ करते हैं। और आपको टूल्स चाहिए होंगे कुछ, नट्स, 12 बोल्ट। और ये आप अपने घर पे बैठ के कर सकते हैं। और ये रही हमारी धन्नो। अब इसका इंजन कवर हम लगाएंगे।
ये हमारी यामा एफजेड है जिसका हमने हैंडल बार चेंज किया था। इसका लिंक हम आपको नीचे दे देंगे। आप देख सकते हैं ये 5 पीस हैंडल बार है जो हमने लगाया था। तो आप चाहें तो चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा आपके लिए। फ़िलहाल हम इस पे आते हैं। हम इसे ठीक से साफ़ करेंगे। जो हमने इंजन ऑयल निकाला, इंजन कवर और इंजन जो पार्ट्स हैं उसको ठीक से साफ़ करेंगे। अपने जो पेट्रोल है ये आधी ठुकी हुई आई है, किसी ने टक्कर मारी थी बाइक ने। एनीवेज, ये तरीका है पेट्रोल निकालने का। ओ सानू अब हम इसका फ़िल्टर निकालेंगे, फ़िल्टर को साफ़ करेंगे, फिर पिस्टन निकालेंगे, पिस्टन को साफ़ करेंगे। और आप आगे आगे देखिए होता क्या है। और हम चलते हैं। टेक केयर, हैव अ गुड टाइम। बोलिए उसको।
अगर आपकी कोई सजेशंस हैं तो हमें बताइए और इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर मोटो व्लॉग्स। अंटिल देन, टेक केयर, गुड बाय, सी